खांसी जुकाम से परेशान, ये 5 टिप्स आजमाओ। रोज 5 मिनट स्टीम लो। ये कंजेशन को तुरंत ढीला करता है और सांस लेना आसान हो जाता है। पूरे दिन सिर्फ गर्म पानी पियो। कोल्ड ड्रिंक्स, फ्रिज का पानी पूरी तरह अवॉइड। रात को 1 चम्मच शहद में थोड़ा अदरक मिलाकर लो। गले की खराश और खांसी दोनों में राहत। गर्म पानी में थोड़ा सा नमक डाल के गरारे करो। इन्फेक्शन कम होता है और गला शांत होता है। कमरे को सूखा मत रखो। ह्यूमिडिफायर या एक कटोरी गर्म पानी रखने से खांसी शांत होती है। अगर लक्षण 3-4 दिन से ज्यादा रह रहे हैं तो डॉक्टर को जरूर दिखाएं और स्वास्थ्य टिप्स के लिए फॉलो करें।